हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब अच्छे हो गए, स्वस्थ हो गए, मस्त हो गए। सुबह हो गया खाने का टाइम। और ये देखो, ये अच्छा खाना क्या खाया आज। ये खाली थाली खाली दे मेरे तो खाली दे है। हां कोई नहीं दे एक चाप दे। क्या था तू बियारी है। मम्मी खाना बना रही है, रोटी सेक रही है। और तियांश हमेशा की तरह इसमें बर्तन लगाने वाले में लगा रहता है, बर्तन के टोकरे में। ये इधर से उधर बर्तन एडजस्ट करता रहता है। और अंदर खा रहे हैं सारे खाना। इधर पापा खाना खा रहे हैं, पूजा करके आ गए हैं। और यहाँ दादी खा रही है। सब अपनी रजाइयों में बैठ के खाना खा रहे हैं। सर्दी का खूब आनंद लिया जा रहा है। और ये लड्डू अभी उठाई है बस। या मेरी लाडली दादी मंडी रांधल नागरी मंडी मैं दलिया दलिया मंडी मंडी का डंगरा का दलिया है। तो मंडी में दलिया में क्या फर्क हुआ है। क्या है यू दिखाओ। दलिया है ठीक। मानस भी दलिया खावे है, डंगर भी खावे है। मंडी के मक्खर के दे। हाँ यू बखर थोड़ी ना है, ये तो चून है। दलिया कह लो। तियांश को बहुत दिन से ठंड लगी हुई है, दवाइयों का कोई असर नहीं हुआ। अब ये देसी जुगाड़ करके देखते हैं। ये मिट्टी की कुल्ली हमने गैस पे गर्म कर ली है। वैसे तो कहते हैं कि इसको आग में दबाना चाहिए, लेकिन आग में ये काफ़ी इस पे राख लग जाएगी, तो इसलिए आग में नहीं, इसको गैस पे रख दिया है। अब इसमें जब ये बिल्कुल लाल हो जाएगी तो इसके अंदर हमने थोड़ी अजवाइन ली है, अदरक लिया है और थोड़ा गुड़ लिया है। इसमें थोड़ा हल्का सा पानी डाल लिया है। अब आगे की प्रोसेस दिखाती हूँ मैं आपको। रीब नहीं करने लग गया बाहर। एक ये तो देनी और मट्टी खा के खवाओ था बस। अब ये चौपानी बाहर निकला, इसको बच्चों को पिला देंगे।
एक जय हो। जय हो करो। ये तीनों क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हो आप लोग? ये लड्डू क्या बना रहा है? ये देखो, इसको बैठ के खाने की फुर्सत नहीं है इस लड़के को। देखियो बैठ गया। आप कहते हैं आपको भी खाना है, आप पढ़ाई करोगे हैं? अच्छा लगा। और ये लड्डू क्या खा रहा है? दिखाओ क्या खा रहे हो? और ये छोटा लड्डू, छोटा लड्डू भी ये अभिजीत कट है। अच्छा लग गया मेरे ख्याल से। जाते लात मारी मेरे, अब मैं भी उड़े कर जाऊंगी। कुछ रिएक्ट नहीं करे। गुरु जी की जय हो, गुरु जी की जय हो, जय हो गुरु जी की जय हो, और सतगुरुदेव भगवान की जय हो, बोल गुरु जी महाराज की जय हो। मंगल की हम के हो से ज्ञाता गुरु जी वरम के हो हरिवर दियो जागी ब्रह्मचारी गुरुदेव जी मनाइए, ब्रह्मचारी गुरुदेव जी मनाइए। लग फूक दे, मतलब जला दे। क्या फूक दे? शक्ति क्या फूक दे? ये जो कैंडल, मतलब कैंडल फूक क्या करेगी? अनार अनार है क्या ये? अनार बम भाई ये। हैप्पी बर्थडे डियर, अरे पास में कोई भी नहीं दिख रहा, इधर तो खड़े हो जो। हैप्पी बर्थडे टू यू। ये अच्छा या तो चिड़चिड़ी हो रही है आज, बीमार हो। कटोरी है हाँ वो फिर वो फूल वाली बना के दे देंगे इसका भी। इधर इतना सही रहा। हाँ दे हूँ मैं जो रखा हूँ। हाँ खाने दीजिए। वो थाली दे दे, थाली दे दे। मेरे को तो चॉकलेट बहुत पसंद है। अच्छा देखिए चटोरी, देखिए केला गिरी। अरे ऐसे नहीं करना होता, ऐसे खाना होता है। और यो भी चटोरा। ये जीजी दे। आगे दे। मम्मी मैंने तो यो एक तो आगे लिखा आपका बोल रहा है। मेरे से तो दे दो। अच्छा ले ले जितना या ले ले। अपना अपना ले लो। ले ले ले। अरे ये डाल तो दिया बेटा। ला मैं दूंगी, ला दे। फ्लावर चाहिए। अब फूल दर दे इसमें बस। बस ही राजी ये बुआ अंदर जाके बैठ के खा लो। ले ले अपना अपना। बस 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 बस। देख के अभी क्वाक देख ले क्वाक तेरी कती नहीं तो सारे इधर। या देख या पड़ी। अच्छा यार देख बट सारा केक खा गए, मेरे लिए छोड़ दिया बस। मैं जब तक बाहर से आई ना, जब तक सारा चट खत्म केक सारा। और मेरे बेटू ने तो खाया ही नहीं। खाया नहीं ना तो क्यों आपने केक नहीं खाया ना? नहीं खाया ना? ये देखो ये खा ले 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 खा ले, मुंह में सूट ले इसको ऐसे चाट। आई छी गंदा।